हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं अलीना नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। सारी दुनिया छोड़ के मैंने तुझको अपना बनाया था। सारी दुनिया छोड़ के मैंने तुझको अपना बनाया था। करोगे याद सदियों तक किसी ने दिल लगाया था। करोगे याद सदियों तक किसी ने दिल लगाया था।